रे नमस्कार गुड मॉर्निंग मु प्रभाकर आपण देखुछंती ओडिया शक्ति टीवी। आज एप्रिल 28 तारिख चलतु जानी नवा आज दिनर सबकि टॉप न्यूज अपडेट देश विदेश ठू आरंभ करी ओडिशार समस्त गुरुत्वपूर्ण खबर जानीपारे से आपण को अनुरोध वीडियोटी शेष जाए निश्चय देखिए वीडियो को लाइक करेंगे जहाद्वारा आज दिनर सबकि टॉप न्यूज अपडेट जानीपारे। प्रथमे हेडलाइंस मद बिकी मालामाल हेले ओडिशा सरकार वर्ष को 2 थर बोर्ड परीक्षा देबे छात्र छात्री। अनुभव महांती निराशा अरिंदम रॉय को मिला विधानसभा टिकट। ट्रेन टिकट बुक करने नियम बदलिला जल्दी जानी नियंतु नुआ नियम। बीजेडी रो अष्टम पर्याय प्रार्थी तालिका घोषणा करा जायछि। बळका थिबा 6 विधानसभा आसन रु 3 विधानसभा आसन पाई प्रार्थी घोषणा करिसंती बीजेडी सुप्रीमो नवीन पटनायक। खोर्धारू राजेंद्र साहू बेगुनियारू प्रदीप साहू भोगराईरू गौतम बुद्ध दास को बीजेडी प्रार्थी कर खबर मिली। यदि आपणकर बैंक रे किछि गुरुत्वपूर्ण काम अछि तेबे जल्दी सारी नियंतु। मे मासरे मोट 14 दिन समस्त बैंक बंद रहिबो। एने आरबीआई पक्षरु छुट्टी तालिका जारी करा जायछि कारण मे मासरे विशेष करी श्रमिक दिवस लोकसभा निर्वाचन अक्षय तृतीया वृद्ध पूर्णिमा सह शनिवार रविवार को मिसाई देश ठू आरंभ करी विभिन्न राज्य में 14 दिन समस्त बैंक बंद रहिबो बोली खबर मिली। 2 थर बोर्ड परीक्षा देबे छात्र छात्री। एणिकी वर्ष को 2 थर सीबीएसई बोर्ड परीक्षा अनुष्ठित हब। आसंदा 2025-26 शिक्षा वर्ष एही नियम लागू करा जिवो बोली केंद्र शिक्षा मंत्रालय पक्षरु सूचना दिया जाइथिबार खबर आसीची। डबल ना सिंगल ओडिशा रे केवल नवीन इंजिन चलिबो बोली विरोधी को टार्गेट कले वीके पांड्यान। ओडिशा रे केवल नवीन पटनायक इंजिन सरकार चलिबो। ओडिशा रे डबल इंजिन सरकार चलिबो नाही बोली बीजेपी को टार्गेट करी नुआपड़ारू कहिसंती वीके पांड्यान बोली खबर मिली। ओडिशा पाई बीजेपी रो चतुर्थ पर्याय प्रार्थी तालिका प्रकाश पाइछि। 8 विधानसभा आसन पाई प्रार्थी घोषणा करिछि बीजेपी। तेलकोईरू फकीर मोहन नायक, चंपुआरू मुरली मनोहर शर्मा, बस्तारू रविंद्र अंडिया को प्रार्थी करिछि। सेहीपरि सालेपुर ओडिया अभिनेता अरिंदम रॉय को टिकट देइछि दल। वासुदेवपुर बाणी कल्याण महांती, हिंदोलरू सीमाराणी नायक एवं केन्द्रापड़ारू गीतांजलि सेठी, खोर्धारू प्रशांत जगदेव को प्रार्थी करिछि भारतीय जनता पार्टी बोली खबर मिली। क्षय बढ़ाउछि केंद्रीय जल आयोगों रिपोर्ट। 12,000 नदीर अस्तित्व उपरे संकट। द्रुत गति सुखी चली नदी। सेबड़े कर्णाटक रे मरुड़ी परिस्थिति सृष्टि होइछि। सेहीपरि तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश रे जल संकट देखा देइछि। दक्षिण भारत रे आगामी दिन में लोकों को पीवा पाई विशुद्ध पानीय जल मिल पारिब नाही कारण दक्षिण भारतर अधिकांश नदीर जल ह्रास पाइथिबार खबर मिली। प्रति खबर विज्ञापन पाई गूगल रे 6 वर्ष रे खर्च हलानी 390 कोटी टंका। बीजेपी 100 कोटी टंका खर्च करिथिबा बेले कांग्रेस 45 कोटी टंका खर्च करिछि। निर्वाचन प्रचार प्रसार पाई उभय बीजेपी कांग्रेस विज्ञापन देई कोटी कोटी टंका खर्च करुचंती किंतु बीजेपी सर्वाधिक 100 कोटी टंका विज्ञापन रे खर्च करिथिबार जणा पड़िछि। खबर चालाण समय रे जबत होइथिबा गोरु मानकु अभियुक्त मालिकन को हस्तांतर करा जाई पारिबो नाही बोली ओडिशा हाईकोर्ट राय देइचंती। सेबडे निर्दय भावे चालाण हेबा समय रे जबत होइथिबा गोरु मानकु सेमानकर मालिकन को हस्तांतरित करा जीव नाही बोली ओडिशा हाईकोर्ट निर्देश देइथिबार खबर मिली। आज कंपिब सारा ओडिशा। ओडिशा आसुचंती कांग्रेस रो पूर्वतन अध्यक्ष राहुल गांधी और बीजेपी रो राष्ट्र अध्यक्ष जेपी नड्डा। सेबडे सालेपुर रे निर्वाचनी सभा को संबोधित करिवे राहुल गांधी। ब्रह्मपुर रे जेपी नड्डा जोरदार प्रचार करिवे बोली खबर मिली। कांग्रेस प्रति मोदी को नुआ अभियोग। मोदी कहिसंती जे इंदिरा गांधी संपत्ति लोभरे राजीव गांधी देशर प्रधानमंत्री थिबा समय रे वंशानुक्रमे टिकस हटाई थिले। एभली कही मोदी कांग्रेस को टार्गेट करथिबार खबर मिली कि युक्त 2 रे आगुआ पाठ पढ़ा हब। फेब्रुआरी 2य सप्ताहरु थियोरी परीक्षा। सेबड़े चलित मासरू युक्त 2 द्वितीय वर्ष छात्र छात्री पाठ पढ़ा आरंभ हब। परीक्षा खाता मूल्यांकन युक्त 2 कॉलेज स्तरीय विभिन्न प्रतियोगिता आगुआ करने
बोर्ड पक्षर निष्पत्ति नियार खबर मिली। आहरी 4 दिन बर्षिब निया घर न बाहर ओडिशा पाणीपाग विभाग लोकंकु कला सतर्क। सेबड़े राजधानी भुवनेश्वर में प्रथम थर पर तापमात्रा 44.6 डिग्री पहुंची। आज 5टी सहर झारसुगुड़ा, राउरकेला, चांदवाली, मालकानगिरी ठू आरंभ करी खोर्धा, भुवनेश्वर में तापमात्रा 45 डिग्री पार करिबो। तेणु काम नथिले दिन 11टा पर घर न बाहर परामर्श देछि पाणीपाग केन्द्र बोली खबर मिली। एवं अंशुघात रोगी संख्या वृद्धि पाउथिबारु ओडिशा सरकार लोकंकु सतर्क कराइथिबार जणा पड़िछि। परवर्ती खबर, हेलिकॉप्टर चढ़िबा समय पड़गले मुख्यमंत्री। पश्चिम बंगर मुख्यमंत्री ममता बनर्जी दुर्गापुर रे हेलिकॉप्टर चढ़िबा समय पड़ी जाइचंती। फलरे तांको गोड़े आघात लागिथिबार खबर मिली। परिवहन विभागर बड़ निष्पत्ति, निर्वाचन पई गाड़ी अधिग्रहण रे नियोजित कर्मचारी को मिलिबो अग्रिम प्राप्य टंका। सेबड़े बस और 4 चकियार चालक कंडक्टर मानकु दैनिक 500 टंका दियाजिबो। सेहि भली 2 चकिया चालकों को दैनिक 250 टंका अग्रिम प्रदान कराजिबो बोली निष्पत्ति निया जाइथिबार जणा पड़िछि। खबर, छुआंकु काल मोबाइल डिस्प्ले लाइट 3000 शिशुक दृष्टि शक्ति कमिगला। अनुगुल जिले में वर्षक भितर हजार हजार शिशुक दृष्टि शक्ति ह्रास पाइछि। जदि मध्य आपण निज पिला को मोबाइल व्यवहार करबा पई दउचंती तेबे सावधान रहंतु, नहले मध्य आपणक पिलांक दृष्टि शक्ति चली जाई पारे बोली डाक्तर माने परामर्श देथिबार खबर मिली। तेणु पिलांकु अधिक समय मोबाइल देबा पई बारण करिसंती विशेषज्ञ बोली जणा पड़िछि। खबर, 2024-25 शिक्षा वर्षरु ओडिशा रे स्नातक यूजी पाठ्यक्रम परिवर्तन होई मॉडल सिलेबस लागू हबो। सेहिपरि राज्य उच्च शिक्षा विभाग द्वारा परिचालित विश्वविद्यालय गुड़िकरे 2025-26 शिक्षा वर्षरु पीजी पाठ्य खसड़ा प्रस्तुत कराजिबो बोली बोर्ड पक्षरु निष्पत्ति निया जाइथिबार खबर आसी। निर्वाचन पूर्व कड़ा एक्शन नेले बीजेडी सुप्रीमो नवीन पट्टनायक। दल विरोधी कार्य पई 2 नेतांकु दलरु निलंबित करिसंती। धामनगर निर्वाचन मंडलीर 2 नेता रघुनाथ लेंका और हरेकृष्ण पाढ़ी को बीजेडी दलरु निलंबित करिसंती नवीन पट्टनायक बोली खबर मिली। ए खबर, आज कमिला सुना दर। ओडिशा आज 22 कैरेट सुनार मूल्य 10 ग्राम प्रति 67,210 टंका थिबा बेले 24 कैरेट सुनार मूल्य 10 ग्राम प्रति 73,360 टंका पहुंचीथिबार खबर मिली। खबर, 261 विश्वविद्यालय रे पढ़ी पारिबे सीटीईजी परीक्षार्थी मे 15 रु परीक्षा आरंभ होबो। सेबडे चलित वर्ष उभय ऑनलाइन और ऑफलाइन परीक्षा मे 15 तारिख आरंभ होई 31 तारिख पर्यंत चलिबो। दिन को 3टी शिफ्ट रे परीक्षा देवे छात्र छात्री बोली खबर मिली। यूपीएससी पक्षर आसी एक बढ़िया नियुक्ति सुजोग। मोट 506टी पदरे नियुक्ति दियाजिबो। प्रार्थी को असिस्टेंट कमांडेंट पदरे नियुक्ति दियाजिबो। एथिपाई ऑनलाइन आवेदन आरंभ हो जाइथिबा बेले ऑनलाइन आवेदन करिवार शेष तारीख मे मास 14 रहिथिबार खबर मिली। प्रार्थी जे कोनोसी विश्वविद्यालय बैचलर डिग्री हासिल करथिले सेमानक बयस जदि 20 रु 25 वर्ष होइथिबो सेमाने ऑफिशियल वेबसाइट को जाई ऑनलाइन माध्यम रे आवेदन करि परिबे बोली खबर मिली। परवर्ती खबर, आईपीएल खेला जाइथिबा 43तम मैच रे मुंबई इंडियंस को 10 रन रे परास्त कला दिल्ली कैपिटल। सेबडे प्रथम बैटिंग करी दिल्ली कैपिटल 20 ओवर रे 4 विकेट हराई 257 रन करिथिला। 258 रन रो टार्गेट को पीछा करी मुंबई इंडियंस 20 ओवर रे 9 विकेट हराई मात्र 247 रन करि पारिथिला। फलरे मुंबई को 10 रन रे परास्त करिछि दिल्ली कैपिटल बोली खबर मिली। परवर्ती खबर, मद बिकी ओडिशा सरकार होउचंती मालामाल। ओडिशा रे अधिक बियर बिक्री होइछि। गोटिए पटे राज्य रे तापमात्रा वृद्धि पाउथिबा बेले अन्य पटे थर ओडिशा रे बियर बिक्री वृद्धि पाइछि। अबकारी विभागर तथ्य अनुसार 1 एप्रिल रु 25 एप्रिल मध्य प्राय 19.65 लक्ष पेटी बियर बिक्री होइछि। गत वर्ष तुलन में 5 रु 6 लक्ष बियर पेटी अधिक बिक्री होइथिबार खबर मिली। अर्थात ओडिशा सरकार एबे मद बिकी मालामाल होथिबार खबर मिली। रेल यात्री खुशी खबर, एणिकी घरे बसी मोबाइल एप्लिकेशन रे करि परिबे जनरल एवं प्लाटफॉर्म टिकट। तेबे
जिओ फेन्सीर आंतरिक सीमार कौन परिवर्तन हब नहीं। पूर्वर जो यात्री माने रेलवे स्टेशन ठारू सर्वाधिक 20 किलोमीटर दूर रोते से केवल ही जेनराल और प्लाटफॉर्म टिकट बुक करें। एबे एही प्रतिबंधक हटाई दि जाइछि। एबे जो यात्री भी 20 किलोमीटर दूर किंबा पाखे रोते रेलवे स्टेशन पाखे रोते से माने घरे बसी ऑनलाइन रे जेनराल टिकट और प्लाटफॉर्म टिकट बुक करें बोली रेलवे पक्षर घोषणा कर खबर मिली। ओडिशार प्रथम पर्यायर होबाकु थिबा निर्वाचन पई प्रार्थीपत्र जांच सरिछि। सेही अनुसार राज्य में प्रथम होबाकु थिबा 4टी लोकसभा पई मोट वैध प्रार्थी संख्या 38 रही। मोट प्रार्थीपत्र दाखल करथिले 39 जन। सेमानक मध्यरु केवल कोरापुट रे जनकर प्रार्थीपत्र नाकच होइथिबार खबर मिली। परवर्ती खबर किसान योजनार हिताधिकारी आसिला खुशी खबर। एबे किसान योजन 6000 बदल 12000 4000 बदल 8000 टंका मिलिबो। कारण गोटे पटे निर्वाचन चलुथिबा बेले अन्य पटे चाषी को विभिन्न प्रकार उपहार देइचंती केंद्र और राज्य सरकार। एहारी मध्य सरकार एक बड़ अपडेट देइचंती। सरकार किसान योजनार राशि को 2 गुणित करिवे। पूर्वरु किसान योजन 3टी किस्ती 6000 मिलता। आगामी दिन में किसान योजन 3टी किस्ती 12000 मिल। से 17तम किस्ती 2000 नुहे 4000 टंका मिल। 2टी किस्ती 4000 बदल 8000 मिल बोली सरकार पक्षर बड़ अपडेट दि जाइछि। एबे खूब शीघ्र किसान योजनार नुआ लिस्ट आसुची। जदि आपण नुआरे आवेदन करने चाहते किसान योजनार ऑफिशियल वेबसाइट को जाई आवेदन करें। निर्वाचन सरिबा परे आपन को किसान योजनार 17तम किस्तीर 4000 प्रदान करा बोली खबर मिली। जून मास 10 किंबा 12 तारिख रे एही अर्थराशि प्रदान करा। अधिक भात खाइबा मध्य शरीर उपरे क्षतिकारक होई पारे एही सबु रोग। जदि आपण अधिक भात खाउचंती तेबे सावधान रुहंतु। कारण अधिक भात खाइबा द्वारा मधुमेह रोग होबार संभावना अधिक अच्छी। मधुमेह रोगी मध्य खूब कम परिमाणर भात सेवन करने पई विशेषज्ञ माने सूचना देइचंती। अधिक भात खाइबा द्वारा यह रक्त रे शर्करा मात्रा वृद्धि करिथाए। जाहारी फल रे आपन को मधुमेह रोग होबार आशंका अधिक रही बोली खबर मिली। परवर्ती खबर भारत में बंद हो पारे व्हाट्सएप। भारत छाड़िबा पई व्हाट्सएप कंपनी देला चेतावनी। कारण गुप्त और सांकेतिक सॉफ्टवेयर भाषा रे जदि ढिला करिबा किंबा तथ्य उन्मोचन करिबा पई केंद्र सरकार बाध्य करती तेबे देश छाड़ी चली जीवो बोली व्हाट्सएप कंपनी दिल्ली हाईकोर्ट को कहिथिबार खबर मिली। जदि केंद्र सरकार एही नियम को कड़ाकड़ी करिवे तेबे व्यवहारकारी गोपनीयता पदारे पड़िबो। तेणु भारत छाड़िबा पई चेतावनी देइछि व्हाट्सएप बोली खबर मिली। चाषी को मिलिबो मागणा क्रेडिट कार्ड सहित बिना सुधरे 3 लाख टंकार ऋण। सेबडे चाषी मानकु आर्थिक दृष्टि मजबूत करिबा पई केंद्र सरकार अनेक योजना आरंभ कर देइचंती। एबे चाषी भाई मानकु मागणारे किसान क्रेडिट कार्ड देबा पई सरकार निर्देश देइचंती। सबु राज्यर चाषी भाई को एबे मागणारे किसान क्रेडिट कार्ड प्रदान करा जिवो। जो माने किसान क्रेडिट कार्ड पाई ऑनलाइन रे आवेदन करिवे सेमानकु मात्र 15 दिन मध्य नुआ किसान क्रेडिट कार्ड प्रदान करिबा पाई सरकार निर्देश देइचंती। ताहा सहित जो मानक पाखरे किसान क्रेडिट कार्ड अछि से माने बैंक रो बिना सुधरे 3 लाख टंका पर्यंत ऋण आनी पारिबे बोली सरकार बड़ घोषणा करिसंती। जदि आपण जणे चाषी जदि किसान क्रेडिट कार्ड बनाई नाहंती तुरंत बनाई नियंतु। जो मानकर किसान क्रेडिट कार्ड थिबो सेमानको सरकार सबु नुआ योजना रे आवेदन करने पूर्व प्रथमे सामिल करा जिवो। ताहा सहित किसान योजना रे मध्य सेमानको सामिल करबा पई सरकार निष्पत्ति नैथिबार खबर मिली। रुहंतु सावधान नहले आपनको गोटिए भूल पई खातारू कटि जिवो सबु टंका। कारण 3 मासरे भुवनेश्वर 16 कोटी टंका चलू करिसंती साइबर लुटेरा। एबे भुवनेश्वर अंतर्जातीय साइबर लुटेरांक नजर रही। साइबर लुट दिन को दिन बढ़िबारे लागिछि। 3 मासरे भुवनेश्वर साइबर लुटेरा माने 16 कोटी अधिक टंका लुट करिथिबार खबर मिली। फेडेक्स और टेलीग्राम एप्लिकेशन रे अकाउंट खाली हो जाउछि। लोभर वशीवती होई ऑनलाइन ट्रेडिंग करू करू
लोके ठकामीर शिकार होउचंती। अधिकांश उच्च शिक्षित व्यक्ति माने साइबर ठकर शिकार होइथिबार खबर मिली। जदि आपण ट्रेडिंग करने को चाहूँगी कौनसी टेलीग्राम एप्लिकेशन रे जॉइन होउचंती तेबे सावधान रहंतु नहले आपनक बैंक खातारू सब टंका खाली होइजिबो बोली खबर मिली। जदि आपण ट्रेन यात्रा करूचंती तेबे आपनक पई आसिला गुरुत्वपूर्ण खबर। रेल लाइन रो दोहरीकरण कार्य जोगु ट्रेन चलाचल सारणी रे एबे परिवर्तन करा जायछि। विशाखापट्टना कोरापुट विशाखापट्टना एक्सप्रेस आज ठारू मे 6 तारिख पर्यंत उभय पटु बंद रहिबो। सेहिपरि राउरकेला पुरी एक्सप्रेस आज ठारू मे 2 तारिख पर्यंत उभय पटु बंद रहिबो बोली खबर मिली। यह सहित जगदलपुर राउरकेला जगदलपुर एक्सप्रेस आज ठारू मे 7 तारिख पर्यंत बंद रहिबो। हावड़ा जगदलपुर हावड़ा एक्सप्रेस आज ठारू मे 6 तारिख पर्यंत उभय पटु बंद रहिबो बोली खबर मिली। एरो एडवांस परीक्षा पई आरंभ होई गला पंजीकरण आसंता मई मास 26 तारिख रे अनुष्ठित हबो। जेईर एडवांस परीक्षा 2,50,284 जन छात्र छात्री जेईर एडवांस पई एबे योग्य विवेचित होइचंती। सेबडे छात्र छात्री माने वेबसाइट jeiadvance.ac.in को जाई आज ठारू पंजीकरण कराई परिबे बोली बोर्ड पक्षरु सूचना दिया जाइथिबार खबर मिली। ट्रेन यात्रा करिबा समय जदि कोनोसी सामग्री चोरी हबो तेबे मिलिबो क्षतिपूरण। जदि आपण ट्रेन यातायात करुचंती जदि आपणक सामग्री ट्रेन चोरी होउची तेबे मध्य आपणको रेलवे पक्षरु क्षतिपूरण दिया जिवो। एथिपई आपण रेलवे नंबर को कॉल करबा को पड़िबो। निजर अभियोग दाखल करबा को पड़िबो। अभियोग दाखल करिबा परे आपणको 10 रु 50 हजार टंका क्षतिपूरण दिया जिवो बोली रेलवे पक्षरु सूचना दिया जाइथिबार खबर मिली। परवर्ती खबर ओडिशा रे सरुनी प्रार्थी घोषणा बीजेडी 6 बीजेपी 15 और कांग्रेस 9 आसन रे देइनी प्रार्थी। खूब शीघ्र बाकी थिबा आसन रे प्रार्थी घोषणा करि पारंती 3 दल। तृतीय पर्याय हवा को थिबा कटक लोकसभार खंडपड़ा भुवनेश्वर लोकसभार बेगुनिया खोर्धारे बीजेडी प्रार्थी घोषणा बाकी रही। खूब शीघ्र टिकट घोषणा करेंगे बीजेडी सुप्रीमो नवीन पट्टनायक बोली खबर मिली। परवर्ती खबर खरा जोगु बढ़ुची ब्रेन स्ट्रोक महिला तुलन में पुरुष मानक पई अधिक विपद। सेबड़े तापमात्रा वृद्धि सहित अन्य समस्या सहित स्वास्थ्य समस्या वृद्धि पाउची। एक नुआ अनुसंधान जना पड़ी जे तापमात्रा परिवर्तन हेतु लोकों क्षेत्र में ब्रेन स्ट्रोक अधिक वृद्धि पाउची। सेबड़े 1990 दशक तापमात्रा वृद्धि जोगु 20 लाख लोकंकर मृत्यु घटी ब्रेन स्ट्रोक रे। 2019 मसीह यह मृत्यु संख्या सारा विश्व में 30 लाख को वृद्धि पाई। सहित महिला मानक अपेक्षा पुरुष मानक क्षेत्र में तापमात्रा वृद्धि कारण ब्रेन स्ट्रोक संख्या वृद्धि पाउथिबार खबर मिली। संपूर्ण देखिथिबारु आपनको बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक करी शेयर करिवे समस्ते। आज दिन सबकिछि टॉप न्यूज अपडेट जानि पारिबे।